यहाँ पे जी मैं आपको दिखा रही हूँ चिल्तन पेड़ के गुलाब जामुन, और ये गुलाब जामुन ब्लैक वाले गुलाब जामुन है। ये तो मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि जब भी आप इसकी सील पैक खोलेंगे और आप इसको खाएंगे तो बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे अभी आपने शॉप से मंगाया है। बिल्कुल फ्रेश होते हैं और जायका भी बहुत ही ज़बरदस्त है। अच्छा, किसी दूसरी कंट्रीज़ में जाने के लिए आप मंगवा सकते हैं, यानी बैरून मुल्क में आप देने जा रहे हैं या भिजवा रहे हैं आप इसको, तो आप मंगवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा तोहफ़ा है, कोई इसमें लीक नहीं होते, चाशनी बिल्कुल सील पैक है। और दूसरा जो है क्वालिटी भी इसकी जो है ना बिल्कुल फ़्रेश रहती है। जब तक आप इसकी सील पैक नहीं खोलेंगे ये बिल्कुल फ़्रेश रहेगा। इसके सील पैक खोलने के 24 घंटे के अंदर अंदर आपको सारे गुलाब जामुन जो है इसको ख़त्म करने हैं। इसके बाद इसकी जो है क्वालिटी में हो सकता है चेंज हो जाए।